एक दफ़ा का जिक्र है, सुनहरी वादी के दिल में एक ऐसी सल्तनत थी जहाँ फूल रात को जगमगाते और दरिया हीरों की तरह चमकते थे। लोग यकीन रखते थे कि उनकी खुशियाँ एक जादुई गुलाब से वाबस्ता हैं जो शाही बाग के गहरे हिस्से में छुपा हुआ है। शहजादी इलारा निहायत नेक दिल और नर्म मिजाज थी। वो तितलियों की तस्वीरें बनाना और गाँव वालों की मदद करना पसंद करती थी, लेकिन इसके दिल में एक छुपी ख्वाहिश थी कि इसे कोई ऐसा दोस्त मिले जो इसे ताज के लिए नहीं बल्कि इसके असल वजूद के लिए चाहे। बाब 2 पुरअसरार मुसाफिर। एक रोशन सुबह एक मुसाफिर सल्तनत में दाखिल हुआ। इसका नाम इरन था। वो आजिज और सादा था, गर्द आलूद जूते और नर्म मुस्कुराहट के साथ। इसके पास दौलत नहीं थी, सिर्फ एक बांसुरी थी जो क्रिस्टल की लकड़ी से बनी थी। जब वो बुझाता, परिंदे भी सुनने के लिए रुक जाते। इलारा ने महल की खिड़की से इसकी धन सुनी। इस धन ने इसके दिल में कुछ जगा दिया। वो सादा लिबास पहनकर गांव गई ताकि इससे मिल सके। बाब 3 भेस में दोस्ती। इलारा ने खुद को सिर्फ उएला उनके नाम से मुतारफ कराया। वो और इरन दिन बाजारों में घूमते, शहद के केक खाते और मुज़क्का खेज पहेलियों पर हंसते। इरन ने इसे दूर दराज की सरजमीनों की कहानियां सुनाईं जहां सितारे छूने के करीब लगते थे। लेकिन इलारा नहीं जानती थी इरन के पास भी एक राज था। वो सिर्फ एक मुसाफिर नहीं था, वो एक मिशन पर आया था। बाब 4 छुपा हुआ जादुई लानत। चांदनी रात में इरन ने अपना राज बताया। इसे एक सिया जादूगरनी ने बद्दुआ दी थी। दिन में वो इंसान था, मगर जब चांद आसमान पर बुलंद होता तो वो बुलबुल में बदल जाता और सूरज निकलने तक बोल नहीं सकता था। ये लानत तब ही टूट सकती थी जब कोई इससे सच्ची मोहब्बत करे, इसकी शक्ल हसन के लिए नहीं बल्कि इसके दिल और गीत के लिए। बाब 5 शाही दावत। उधर बादशाह ने ऐलान किया कि एक अजीम दावत होगी। हर सल्तनत के शहजादे आएंगे ताकि इलारा का हाथ मांग सके। पूरा मुल्क खुशी में झूम रहा था। इलारा को घुटन महसूस हुई। वो सिर्फ इरन के साथ वक्त गुजारना चाहती थी, लेकिन अपनी शहजादी की हकीकत नहीं बता सकती थी। और इरन भी डरता था कि अगर इसने हकीकत बताई कि वही बुलबुल है जो रात को इसकी खिड़की पर गाता है, तो इलारा इसे रद्द कर देगी। बाब 6 राजों का नगमा। एक रात इलारा ने अपनी खिड़की के बाहर एक बुलबुल को गाते सुना। धन वही थी जो इरन की बांसुरी से आती थी। इसे फौरन अंदाजा हो गया कि इरन ही वो परिंदा है। खौफ के बजाय इसके दिल में नरमी आतर आई। इसने सरगोशी की, मुझे तुम्हारा राज मालूम है और मैं इसे महफूज रखूंगी। बुलबुल की आंखों में शुक्रगुजारी चमक उठी। बाब 7 जालिम जादूगरनी की वापसी। लेकिन खतरा करीब था। वो जादूगरनी जिसने इरन पर जादू किया था जान गई कि इलारा और इरन के दरमियान मोहब्बत परवान चढ़ गई। वो एक मुअज़्ज़ज़ औरत के भेस में सल्तनत में आई और वदा किया कि अगर इलारा एक ताकतवर शहजादे से शादी कर ले तो सल्तनत को बेपनाह दौलत मिलेगी। असल में इसका मंसूबा ये था कि वो शाही बाग से जादुई गुलाब चरा ले और मुख को अंधेरों में धकेल दे। बाब 8 वक्त के खिलाफ दौड़। इलारा और इरन इंसानी शक्ल में को जादूगरनी का मंसूबा पता चल गया। दोनों एक जुर्रतमंदाना सफर पर निकले ताकि जादुई गुलाब को बचा सके। रास्ते में उन्होंने बातें करने वाले भेड़ियों, आइनों की भूल भलियों और एक देवहकल हंस से लबरेज दरिया का सामना किया। हर आजमाइश ने उनकी हिम्मत, भरोसे और दोस्ती को परखा। बाब 9 हैरत अंगेज मोड़। जब वो बाग के दिल तक पहुंचे, इलारा ने जादुई गुलाब को थामने की कोशिश की। अचानक वो मुरझा गया। जादूगरनी हंस पड़ी। अहमक लड़की, ये गुलाब सिर्फ सच्ची मोहब्बत के लिए खिलता है और ताव एक शहजादी है जो अपना दिल छुपाती है। इलारा ने इरन की आंखों में देखा और पहली बार सच कहा, मैं एला नहीं, शहजादी इलारा हूँ और मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ, चाहे तुम इंसान हो या बुलबुल। मेरा दिल तुम्हें चुनता है। इसी लम्हे मुरझाया हुआ गुलाब रोशनी से जगमगाने लगा, मगर जादू इरन की बजाय इलारा पर मुंतकिल हो गया। बाब 10 शहजादी परिंदा बन गई। इलारा के हाथ सुनहरी प्रो में बदल गए। वो एक सुनहरी फाख्ता में तब्दील हो गई। जादूगरनी चौंक उठी। इसने सोचा भी न था कि मोहब्बत इतनी ताकतवर होगी कि जादू उलटकर इलारा को ही बदल देगा। इरन टूटे दिल के साथ सुनहरी फाख्ता को थामे रहा, मगर फाख्ता ने इलारा की आवाज में गाया, गम न करो मेरे महबूब, हम मिलकर रास्ता निकालेंगे।
बाब 11 आखिरी जंग। इरन ने जादूगरनी को ललकारा। इसने अपनी क्रिस्टल बांसुरी पूरी दिल से बुझाई और इलारा फख्ता की शक्ल में इसके साथ गाने लगी। धन इतनी खालिस थी कि इसने जादूगरनी का सिया जादू तोड़ डाला। इसके तमाम मंत्र धुएं की तरह गायब हो गए और वो हमेशा के लिए खत्म हो गई। गुलाब पहले से ज्यादा रोशन खिल उठा और पूरा बाग जगमगा अलिफाटे। बाब 12 खुशियों भरा अंजाम। लेकिन एक मोड़ के साथ गुलाब के जादू ने इरन को एक ख्वाहिश दी। बगैर सोचे इसने इलारा की आज़ादी मांगी। वो दोबारा इंसान बन गई, लेकिन एक मोड़ बाकी रहा। हर पूरे चांद की रात इलारा सुनहरी फाख्ता बन जाती और इरन बुलबुल। उन्होंने इसे लानत के बजाय नेमत समझा। दोनों मिलकर चांदनी में गाते और उनकी मोहब्बत सल्तनत भर में गूंजती। लोगों ने इसे सुनहरी फाख्ता और बुलबुल का नूनगैमीम मोहब्बत कहा। यूं शहजादी इलारा और इरन हमेशा खुश रहे, ये साबित करते हुए कि मोहब्बत कमाल में नहीं बल्कि हर मोड़ को कबूल करने में है। कहानी का सबक: मोहब्बत शक्ल और सूरत उहदे में नहीं बल्कि सच्चाई, भरोसे और एक दूसरे को हर हाल में कबूल करने में है।